हाय फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे चैनल एक्टिव बिग में। तो फ्रेंड्स, आज आरआरबी गुवाहाटी की तरफ से भी टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट जारी कर दिया गया है। तो आपको ये बता देता हूँ कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि रेलवे की पल पल की अपडेट की आपको तुरंत सबसे पहले पहुँच सके। तो दोस्तों, मैं ले चलता हूँ आरआरबी गुवाहाटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो ये रही आरआरबी गुवाहाटी की ऑफिशियल वेबसाइट। तो इसमें ये 28 नवंबर 2022 को द CEN 01// पोस्ट ऑफ द NTPC अंडर ग्रेजुएट एंड ग्रेजुएट रिजल्ट ऑफ द कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट स्किल टेस्ट CBTST फ्रॉम लेवल 5 एंड लेवल 2। तो दोस्तों, इसमें यह है कि जो लेवल 5 और लेवल 2 के लिए जो टाइपिंग टेस्ट की पोस्ट थी, उसका जो रिजल्ट आ चुका है जो टाइपिंग टेस्ट का। तो आप इस लिंक पर जाकर अपना रिजल्ट चेक कर दीजिएगा। हाँ, कमेंट सेक्शन में इतना ज़रूर बताएं कि आपका रिजल्ट कैसा रहा। तो दोस्तों, मैं ले चल तो दोस्तों, जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करते हैं तो आप लिंक पर पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पर अपने रजिस्ट्रेशन नंबर एंड डेट ऑफ बर्थ डालकर अपने टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट ज़रूर चेक कर दीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद दोस्तों।